क्या आपको पता है कि एक बार ऑस्ट्रेलिया की फौज ने परिंदों के खिलाफ एक ऐसी जंग लड़ी थी जो वो हार गए। सन 1932 में हजारों एमू परिंदे फसलें बर्बाद कर रहे थे। किसानों ने हुकूमत से मदद की अपील की। हुकूमत ने परिंदों के खात्मे के लिए मशीन गन्स के साथ फौज को भेजा, मगर परिंदे बहुत होशियार निकले। कई दिनों की कोशिशों के बावजूद भी फौज नाकाम रही और परिंदे वो जंग जीत गए। इसे द ग्रेट ईम्यू वॉर कहा जाता है। क्या आपको पहले उसके बारे में पता था? अगर नहीं तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मजीद हकायक के लिए फॉलो करें।